العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن وجد ركازا أي كنزا وجب فيه الخمس عندهم لما روينا. وإسم الركاز يطلق على الكنز لمعنى الركز وهو الإثبات. ثم إن كان على ضرب أهل الإسلام كالمكتوب عليه كلمة الشهادة فهو بمنزلة اللقطة وقد عرف حكمها في موضعها. وإن كان على ضرب أهل الجاهلية كالمنقوش عليه الصنم ففيه الخمس على كل حال لما بيناه. اور اگر کسی نے ریکاز یعنی کنز پایا تو اس میں ہمارے یہاں خمس واجب ہوگا اس روایت کی وجہ سے جو ہم بیان کر چکے. اور لفظ ریکاز کا دفینے پر اطلاق ہوتا ہے اس لیے کہ اس میں رقز کے معنی پائے جاتے ہیں اور وہ معنی اثبات ہے. پھر اگر وہ دفینہ اہل اسلام کے طرز پر ڈھلا ہوا ہو جیسے اس پر کلمہ شہادت لکھا ہو تو وہ گری پڑی چیز کے درجے میں ہے اور اس کا حکم اپنے مقام پر معلوم ہوگا. اور اگر وہ دفینہ اہل جاہلیت کے طرز پر ہو مثلا اس پر بت وغیرہ کی تصویر ہو تو اس میں ہر حال میں خمس واجب ہے اس دلیل کی وجہ سے جو ہم بیان کر چکے ہیں. ثم ان وجده في ارض مباحه ثم ان وجده في ارض مباحه فاربعه اخماس للواجد لانه تم الاحراز منه اذ لا علم به للغانمين فيختص هو به. وإن وجده في أرض مملوكة فكذا الحكم عند أبي حنيفة عند أبي يوسف رحمه الله تعالى لأن الاستحقاق بتمام الحيازة وهو منه وعند أبي حنيفة ومحمد للمختط له وهو الذي ملكه الإمام هذه البقعة أول الفتح لأنه سبقت يده إليه وهو يد المخصوص فيملك به ما في الباطن. وإن كانت على الظاهر كمن اصطاد سمكة في بطنها ضرة ثم بالبيع لم يخرج عن ملكه لأنه موضع فيها بخلاف المعدن لأنه من أجزائها فينتقل إلى المشتري. وإن لم يعرف المختط له يصرف إلى أقصى مالك يعرف في الإسلام على ما قالوا. ولو اشتبه الضرب يجعل جاهليا في ظاهر المذهب لأنه الأصل وقيل يجعل إسلاميا في زماننا لتقادم العهد. پھر اگر کوئی شخص مباح زمین میں دفینہ پائے تو چار خمس پانے والے کے ہے اس لیے کہ اس کی طرف سے حفاظت تام ہو چکی ہے کیونکہ غانمین کو اس کا علم نہیں ہے لہذا وہی پانے والا اس کے ساتھ خاص ہوگا. اور اگر مملوکہ زمین میں دفینہ پایا تو بھی امام ابو یوسف کے یہاں یہی حکم ہے اس لیے کہ استحقاق تو پورے طور پر اپنی حفاظت میں لانے سے ہے اور وہ اس کی طرف سے موجود ہے اور حضرات طرفین کے یہاں وہ دفینہ مختط لہو کا ہے
और मुख्तत लहू वो शख्स है जिसको इमाम ने इब्तदाए फतह में ज़मीन के उस हिस्से का मालिक बना दिया हो, क्योंकि मुख्तत लहू का हाथ उसकी तरफ सबकत कर चुका है और ये खसूसी कब्ज़ा है, लिहाजा वो शख्स इस कब्ज़े की वजह से ज़मीन की अंदरूनी चीज़ का मालिक होगा, हर चंद के उसका कब्ज़ा ज़ाहिर पर है। जैसे किसी शख्स ने मछली का शिकार किया और उसके पेट में मोती हो, फिर फरोख्त करने की वजह से वह दफीना उसकी मिल्कियत से खारिज नहीं हुआ इसलिए कि वह ज़मीन में वदियत रखा हुआ है, बरखिलाफ मादिन के इसलिए कि वह ज़मीन के अज्जा में से है, लिहाजा ये मुश्तरी की तरफ मुंतकिल हो जाएगा। और अगर मुख्तत लहू को मालूम ना हो तो वो दफीना आखिरी मालिक की तरफ फेरा जाएगा जो इस्लाम में पहचाना जाता है, जैसा कि फुकहाए मुतअख्खिरीन ने फरमाया है। और अगर ज़र्ब मुश्तबा हो तो ज़ाहिर मज़हब में उसको जाहिली करार दिया जाएगा, इसलिए कि वही असल है। और एक कौल यह है कि हमारे ज़माने में इसे इस्लामी करार दिया जाएगा क्योंकि दौर इस्लामी कदीम हो चुका है। गड़ा हुआ माल मिलने की मुख्तलिफ सूरतें और उनका हुक्म। गड़ा हुआ माल मिलने की मुख्तलिफ सूरतें और उनका हुक्म। अज़ीज़ तलबे किराम, मसला ये है कि अगर किसी शख्स को ज़मीन में कोई दफीना हमदस्त हुआ मिला तो उसमें बिलइत्तेफ़ाक़ उलमाए अहनाफ के नज़दीक खुमस वाजिब है, इसलिए कि इससे पहले जो रिवायत बयान की गई है फिर रिकाज़ी अलखुमस व मुतलक है, और चूँकि लफ्ज़ रिकाज़ मादिन और कंज दोनों को शामिल है, चूँकि लफ्ज़ रिकाज़ मादिन और कंज दोनों को शामिल है इसीलिए उस रिवायत से यहाँ इस्तदलाल करना दुरुस्त है। ख़ुद साहिब हिदाया फरमाते हैं कि लफ्ज़ रिकाज़ का इतलाक़ कंज पर भी होता है, इसलिए कि रिकाज़ रकज़ुन से मुश्तक है जिसके माना है साबित करना, जमाना, गाड़ना। और जिस तरह मादिन ज़मीन में मिन जानिबिल्लाह मदफून होता है, इसी तरह कंज भी मिन जानिबिल इबाद ज़मीन में दफन किया जाता है। सुम इन काना अला ज़र्बी अहलिल इस्लामी कल मक्तूबी अलैहि कलिमतु शहादती फहुव मि मंजिलतिल लुक्तती। फरमाते हैं कि अगर ज़मीन में मिलने वाले दफीने पर अहले इस्लाम की कोई अलामत हो, निशानी हो, मसलन उस पर कलिमे शहादत लिखा हो, तो वह दफीना लुक्ता के हुक्म में होगा। और लुक्ता में खुमस वगैरह नहीं वाजिब होता, बल्कि लुक्ता का हुक्म यह है कि एक मुद्दत तक उसका ऐलान किया जाए, अगर उसका मालिक मिल जाए तो बहुत अच्छा, वरना किसी फ़कीर को दे दिया जाए। व इन काना अला ज़र्बी अहलिल जाहिलियति कल मनकूश अलैहि सनम फ़फ़ीही अलखुमस अला कुल्ली हालिन लिमा बैन्ना। और अगर उस दफीने पर ज़माने जाहिलियत और कुफ्र की कोई अलामत हो, मसलन उस पर बुत वग़ैरह की तस्वीर हो तो उसमें हर हाल में खुमस वाजिब होगा, ख़्वाह कहीं भी मिले, हत्ता कि अगर बच्चे को मिलेगा तो उसमें भी खुमस वाजिब होगा। लिमा बैन्ना से साहिब किताब ने इसी दलील की तरफ इशारा किया है जो इससे पहले शुरू बाब में गुज़र चुकी है, यानी मुसलमान उस ज़मीन पर गालिब हुए है और वो माल गनीमत है, और माल गनीमत में खुमस वाजिब होता है। सुम्मा इन वजदहु फ़ी अर्ज़िन मुबाहतिन फ़अरबअतु अख़मासिन लिलवाजिदी। मसला यह है कि अगर किसी शख्स को गैर ममलूका
अगर किसी शख्स को गैर ममलुका और मुबाह ज़मीन में कोई जाहिली दफीना मिला तो उसमें से एक खुमस फ़ुकरा व मसाकीन का होगा और चार खुमस पाने वाले के होंगे, क्योंकि गैर ममलुक ज़मीन में मिलने वाले दफीने को एहराज और हिफाजत की ज़रूरत होती है। लिहाजा जिस शख्स की तरफ से मुकम्मल एहराज पाया जाएगा, जिस शख्स की तरफ से मुकम्मल एहराज पाया जाएगा, बचाना महफूज करना पाया जाएगा, वही उसका हकदार भी होगा, क्योंकि जब उसने दफीना पाकर उसको अपनी हिफाजत में ले लिया तो गानिमीन को उसका इल्म भी नहीं हुआ और पाने वाला तनहे तनहा उसका हकदार हो जाएगा, क्योंकि हकीकी कब्ज़ा तो उसी का है। व इन वजदा وَإِنْ وَجَدَهُ فِي أَرْضٍ مَمْلُوكَةٍ فَكَذَا الْحُكْمُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ। इस इबारत का हासिल यह है कि अगर किसी को ममलूका ज़मीन में कोई जाहिली दफीना मिला, अगर किसी को ममलूका ज़मीन में कोई जाहिली दफीना मिला, ख़्वाह वो ज़मीन अपनी हो या दूसरों की हो, तो इमाम अबू यूसुफ़ के यहाँ इस दफीने में से एक खुमस फ़ुकरा को दे दिया जाएगा और बकिया सब उसी पाने वाले का होगा, क्योंकि यहाँ भी उसी की तरफ से एहराज पाया गया है। लिहाजा जब एहराज उसी की तरफ से मुतहक्क हुआ है तो फिर उस माल मुहर्रज का हकदार भी वही होगा। जब एहराज उसी की तरफ से मुतहक्क हुआ है तो फिर उस माल मुहर्रज का हकदार भी वही होगा। हज़रत तरफ़ैन फरमाते हैं कि इस सूरत में पाने वाले को कुछ नहीं मिलेगा, बल्कि चार अखमास का मुख्तत लहू हकदार होगा। मुख्तत लहू वह शख्स कहलाता है जिसको इब्तदाए फतह में इमामुल मुस्लिमीन ज़मीन के उस हिस्से का मालिक बना दे जिसमें दफीना निकला है। मुख्तत लहू वह शख्स कहलाता है जिसको इब्तदाए फतह ही में इमामुल मुस्लिमीन ज़मीन के उस हिस्से का मालिक बना दे जिसमें दफीना निकला है, और इमाम उस शख्स के लिए मज़कूरा हिस्से अर्ज़ की लंबाई चौड़ाई मुतय्यन करके उसमें ख़त वग़ैरह खींच कर अलामत बना दे। इन हज़रात की दलील ये है कि मज़कूरा ज़मीन फ़तह के बाद सबसे पहले उसी मुख्तत लहू के कब्ज़े में आई है, लिहाजा वही मुख्तत लहू उस ज़मीन के ज़ाहिरी हुसूल और ज़ाहिरी अज्जा का भी मालिक होगा और वही उसके बातिनी अज्जा का भी मालिक होगा। जैसे अगर किसी शख्स ने मछली का शिकार करके उसको अपनी मिल्कियत में ले लिया और मछली के पेट में से मोती निकली, तो जिस तरह वो शिकारी मछली के ज़ाहिर का मालिक है, इसी तरह वो मछली के बातिन का भी मालिक होगा और दूसरा कोई उसमें शरीक नहीं होगा। इसी तरह सूरत मसअला में भी मुख्तत लहू ही इस दफीने का मालिक होगा, और अगर वो ज़िंदा ना हो तो इसके अहले उसके अहले खाना इस दफीने के मालिक होंगे। सुम्मा बिल बैई लम यखरुज अन मिल्किही लिअन्नहु मुदउन फीहा बिखिलाफिल मादिनी। इसका हासिल ये है कि अगर मुख्तत लहू ने इमामुल मुस्लिमीन की तरफ से दी गई ज़मीन को फरोख्त कर दिया और फिर उस ज़मीन में कोई दफीना निकला, तो भी मुख्तत लहू ही इस दफीने का हकदार होगा, और फरोख्त करने की वजह से वो दफीना उसकी मिल्कियत से ख़ारिज नहीं होगा, क्योंकि ये दफीना ज़मीन में वदियत किया हुआ है और इससे मुश्तरी का कोई हक मुतालिक नहीं है। लिहाजा असल मालिक अर्ज़ यानी मुख्तत लहू ही इस दफीने का मुस्तहिक होगा। बिखिलाफिल मादिनी, फरमाते हैं कि अगर कंज के बजाय ज़मीन में से मादिन यानी पैदाइशी वदियत किया हुआ सोना चांदी निकला, तो इस सूरत में ख़रीदने वाला ही
इसका हकदार होगा और ये मादिन भी ज़मीन की बे के साथ मुश्तरी की तरफ मुंतकिल हो जाएगा। क्योंकि मादिन ज़मीन के अज्जा में से एक जुज़ है, लिहाजा जब मुश्तरी कुल का मालिक हो चुका है तो जुज़ का तो बदरजे अवला मालिक होगा। وَإِلَّمْ يُعْرَفْ أَلْمُخْتَطْ لَهُ يُصْرَفْ إِلَىٰ أَقْصَى مَالِكٍ يُعْرَفُ فِي الْإِسْلَامِ عَلَىٰ مَا قَالُوا। फरमाते हैं कि अगर मुख्तत लहू का पता ना हो तो इस सूरत में मस्कुरा दफीना उस शख्स को दिया जाएगा। अगर मुख्तत लहू का पता ना हो तो इस सूरत में मस्कुरा दफीना उस शख्स को दिया जाएगा जो इस्लाम में सबसे पहले इस ज़मीन का मालिक हुआ हो, क्योंकि उसका हक़ और उसकी मिल्कियत तमाम लोगों के हकूक़ अमलाक से मुकद्दम है। यही फ़ुकहाए मुतअख्खिरीन की राय है। और अगर दफीने की मोहर मुश्तबा हो और ना तो उस पर अहले इस्लाम की अलामत हो और ना ही कुफ्र की, तो इस सूरत में ज़ाहिर मज़हब के मुताबिक उसको जाहिली दफीना करार देंगे और हर हाल में उसमें खुमस वाजिब होगा, क्योंकि इस्लाम से पहले इस ज़मीन पर कुफार का गलबा और कब्ज़ा था। इसलिए गालिब गुमान यही है कि वो काफिरों ही का दफीना हो। और एक कौल यह है कि इसे इस्लामी दफीना करार दिया जाए, क्योंकि अब इस्लाम को फैले फूले एक ज़माना लंबा ज़माना गुज़र चुका है। इस्लाम को फैले फूले एक लंबा ज़माना गुज़र गया है, लिहाजा इस्लाम की ज़ाहिरी हालत से यही मालूम हो रहा है कि वो दफीना कुफार का नहीं है बल्कि किसी मुस्लिम कौम और बिरादरी का दफीना है, लिहाजा उसे इस्लामी करार दे दिया जाएगा। वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीयिना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही व बारक वसल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम। ला तंसौ الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.